नमस्कार दोस्तों, शंकर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों के सामने मैं MR 75 वाट एम्पलीफायर मशीन लेकर आया हूं। इसमें समस्या ये है कि इसको जैसे मैं ऑन करता हूं तो इसमें कोई आवाज़ शो नहीं हो रहा है। तो इस डेक को मैं ऑन करने जा रहा हूं। इसमें कोई आवाज़ शो नहीं हो रहा है। क्या समस्या है देख रहे हैं। डिजिटल मल्टीमीटर को सीधे DC 20 रेंज पे सेट कर चुका हूं और इसको मैं चेक करूंगा पहले क्या इस पे सप्लाई जा रहा है कि नहीं जा रहा है। 30-55 ट्रांजिस्टर पे तो काले पोल को मैं सीधे इसके ग्राउंड में ले रहा हूँ, बॉडी के अर्थिंग में, जैसे यहाँ पे लगा दे रहा हूँ। इसके अर्थिंग में लगा दिया हूँ काले पोल को। अब मैं लाल पोल से इसको चेक करूँगा कि इसके बेसिक वोल्टेज शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे बेसिक वोल्टेज हमें बहुत कम दिखाई दे रहा है, 0.03, और इसके एमीटर पे 00, और यहाँ पे भी 00, और इसके कलेक्टर पे देख रहा हूँ तो यहाँ कलेक्टर पे भी वोल्टेज शो नहीं हो रहा है, जो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ। और इधर देखूँ तो यहाँ पे भी वोल्टेज कलेक्टर पे शो नहीं हो रहा है। और इसके देखें यहाँ पे बेसिक वोल्टेज हमें दिखाई दे रहा है, और इसके एमीटर पे नहीं शो हो रहा है, इसलिए कि यदि एमीटर पे कुछ वोल्टेज आना चाहिए कब, कि एम्पलीफायर जब सही हालत में होता है तब। लेकिन ये एम्पलीफायर बिल्कुल बंद हालत में है, देखिए, क्योंकि चल भी रहा है मेमोरी, और ये इसमें कोई आवाज़ शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे 16 वोल्टेज से अधिक जा रहा है, 17 वोल्टेज करीब में, 16.75-76 ऐसे आ रहा है। और यहाँ पे आगे हम देख रहे हैं, आगे 0.53 इसके बेसिक वोल्टेज, और इसके एमीटर पे कुछ देखें 0.0 दिखाई दे रहा है। और इसका आगे यहाँ पे भी 0. देखें आगे फिर से 0.53 आ रहा है, और ऊपर कुछ भी शो नहीं हो रहा है। और इसके कलेक्टर पे वोल्टेज चेक कर रहा हूँ तो कलेक्टर पे 16.57, और सबसे मैं लास्ट पे देख रहा हूँ कि लास्ट पे क्या बता रहा है बेसिक वोल्टेज। तो लास्ट पे यहाँ पे तो लास्ट पे 2 वोल्टेज 18 आ रहा है, और इसके एमीटर पे 1.52 आ रहा है, और यहाँ इसके कलेक्टर पे 12.91, मतलब 13 वोल्टेज करीब आ रहा है। यहाँ कुछ हमें वोल्टेज गड़बड़ लग रहा है, लेकिन हम इधर भी देख रहे हैं तो इधर भी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। इसके कलेक्टर पे देखिए, कैसे कलेक्टर पे, जो कि यहाँ पे 15-16 वोल्टेज यहाँ पे आना चाहिए, और देखिए यहाँ पे कुछ, और यहाँ पे आ रहा है। हमको लग रहा है थोड़ा ये लूजिंग कर रहा है, थोड़ा सा टाइट कर दूं तो डेक को मैं ऑफ कर दूं, कहीं भी शॉर्ट मार सकता है। थोड़ा मैं टाइट कर लिया हूं, अब फिर से वोल्टेज चेक करूंगा। अब डेक को मैं ऑन कर चुका हूं, देखिए यहाँ पे 16.82 आ रहा है। और इसके अब देखें यहाँ पे वोल्टेज, तो यहाँ पे वोल्टेज अभी हमें गड़बड़ दिखाई दे रहा है, 0.25 30 तक आ रहा है, लेकिन अभी सही नहीं है। यहाँ पे देखें तो यहाँ पे 0.54 आ रहा है, कुछ अभी दिक्कत है।
ये देखिए थोड़ा, ये तार थोड़ा, ये तो तार अलग है, इसको मैं लगा कर चेक कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे चेक करूँगा वोल्टेज, फिर ऑन करूँगा। तो डेक को ऑन कर चुका हूँ 0.54 और 0.54। अब इधर हमें वोल्टेज बिल्कुल ओके हो चुका है। इसके बेसिक वोल्टेज अब हम सब दिखाई दे रहा है, बिल्कुल अब ओके है इधर के। और अब मैं आगे चलता हूँ। यहाँ पे वोल्टेज हमें दिखाई देना चाहिए सही से। यहाँ पे वोल्टेज हमें कुछ गड़बड़ दिखाई दे रहा है और इसका ट्रांजिस्टर भी थोड़ा हीट हो रहा है। जो कि ये ट्रांजिस्टर जो है, ये सब चारों, ये सब नॉर्मल है, ये थोड़ा हीट हो रहा है। तो हमको लग रहा है कि इसमें प्लेट में कोई फॉल्ट है। और अब मैं चेक करूंगा सीधे इसके प्लेट में क्या समस्या है। तो इसके रेजिस्टेंस पे वोल्टेज 14.79 वोल्टेज हमें दिखाई दे रहा है। मतलब कि यहाँ प्लेट में वोल्टेज हमें आगे तक दिखाई दे रहा है 12.27, 10.23, आगे तक वोल्टेज सब सही है। और इसका में हम चेक करेंगे इसके जो फर्स्ट नंबर का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है यहाँ पे 548, इसके हम कलेक्टर पे वोल्टेज चेक कर रहे हैं तो 3.23 आ रहा है। और इसके मीटर पे वोल्टेज चेक कर रहे हैं 1.37 आ रहा है। और इसके हम बेसिक वोल्टेज चेक करें, इसके बीच वाला, यहाँ पे थोड़ा दिक्कत हो रहा है हमें, ताकि यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा सही से। यहाँ पे 2.06 आ रहा है, जो कि सही है ये। और इसके कलेक्टर पे हम चेक कर रहे हैं तो 5.17। और इसके एमीटर पे देख रहे हैं, इसके बेसिंग पे देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे कुछ ऑडियो हमें मिल रहा है, ऑडियो 1.90 और 0.02, एक ऐसे 0 ऐसे आ रहा है इसके एमीटर पे, ये भी सही है। और इसके हम वोल्टेज चेक करते हैं इसके एमीटर पे, तो इसके मीटर पे हम देख रहे हैं कि इसके मीटर पे 548 के मीटर पे 0.00 ही दिखाई दे रहा है। और इसके बेसिक वोल्टेज हम चेक कर रहे हैं, 2 वोल्टेज से थोड़ा ऊपर जा रहा है, 2.03 आ रहा है। और इसके हम यहाँ पे कलेक्टर पे वोल्टेज देखिए, यहाँ पे 11.65 आ रहा है। यहाँ पे वोल्टेज बहुत ज़्यादा आ रहा है, यहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा नहीं आना चाहिए था। यहाँ पे वोल्टेज 5 वोल्टेज के आसपास में आना चाहिए था, यहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा आ रहा है। और यहाँ पे देखिए कितना आ रहा है, यहाँ पे 4.39 आ रहा है। पहले हम इसको देखें इसमें क्या समस्या है, कि यहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा दिखाई दे रहा है। ये रेजिस्टेंस हीट भी हो रहा है, लग रहा है कि हाथ जल जाएगा, इतना तेज हीट हो रहा है। थोड़ा हमें ऑडियो मिल रहा था, देखें ऑडियो कहाँ हमको मिल रहा है। इसके यहाँ हमको ऑडियो मिल रहा है, आगे ऑडियो हमें नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए कहाँ तक हमें नहीं मिल रहा है। ऑडियो हमें यहाँ तक मिल रहा है सही से,
और इधर थोड़ा ऑडियो हमें लग रहा है कि दब जा रहा है, इधर साफ है, गायब है। तो पहले हम देखेंगे कि पहले ऑडियो कहाँ तक जा रहा है। तो ऑडियो यहीं तक जा रहा है, यहीं तक, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रहा है ऑडियो। तो ये ट्रांजिस्टर पर वोल्टेज हमें ज़्यादा दिख रहा है। तो पहले हम इसको ओपन करके देख रहा हूँ कि ये कहीं ख़राब तो नहीं है, शॉर्ट तो नहीं है। ये 549 नंबर का BC 549 नंबर का ट्रांजिस्टर है ये, और इसको हम चेक करेंगे। तो ये मीटर है, देखिए। अब मीटर को हम सीधे क्या करेंगे, इसको यहाँ पे हम डायोड रेंज पे सेट कर लिया हूँ और इसको सेलेक्ट कर दे रहा हूँ डायोड पर। यहाँ पे दो है, डायोड और ब्रेजर, लेकिन यहाँ पे दो सिलेक्शन करना पड़ता है। और इसको हम चेक करेंगे सीधे, ये ट्रांजिस्टर जो है निकाला हूँ इस प्लेट से, BC 549। अब इसको हम चेक करेंगे कि क्या बता रहा है। तो लाल पोल को मैं सीधे इसके बेसिंग बीच पे ले रहा हूँ, बेस पे, बीच वाला पे। तो यहाँ पे हम दिखाई दे रहा है हमें कि यहाँ पे कुछ कंटिन्यूटी शो हो रहा है। जीरो 0.676। और इसके अब इधर चेक कर रहे हैं, तो इधर हमें कुछ भी शो नहीं हो रहा है। एक ही ओर से टांग ये काम कर रहा है, एक ओर से कोई टांग काम नहीं कर रहा है। अब मैं इसको पलट के देख रहा हूँ कि पलट करके क्या बता रहा है। तो पलट करके इसमें कुछ शो नहीं हो रहा है, सिर्फ एक ओर से ही बता रहा है, एक ओर से ये ट्रांजिस्टर छोड़ चुका हुआ है। अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ। अब मेरे पास दूसरा है, देखिए। CTBC 549। अब इसको मैं लगाऊंगा। देखिए, अब पूरे ऑडियो हमें मिल रहा है बढ़िया से। पहले इसको हम टाइट कर लें, इसके बाद हम चेक करेंगे। By USB drive.
ये एम्पलीफायर बिल्कुल सही हो चुका है। ठीक है, मेरे वीडियो में बनने के लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूँ। अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।